Yes, hi guys. Let's start with today's topic. The agenda is to finish off the remaining three topics that are remaining. Take care. So the session will be very short. We'll cover these three topics, and just I'm giving you time to practice today, and we'll start with next service tomorrow. Okay. Take care. So let's start with S3 Query Select. So S3 Query Select is one option provided by S3 to query the data in S3 itself. Okay. If you want to verify certain things, if you want to validate something manually, you can use S3 Query Select. Where is this option? I'll show you. So if you select any file, no, like S3 Query Select supports, I think, only structured data formats like CSV and JSON, and I think Parquet also. So let's see. So if you select that file now and go to action, there is option for query with S3 select. Okay. So if you go here, you will be able to see certain options. Like, see, there is a path mentioned, size of the file is also mentioned. The format can be these three only. So it supports CSV, JSON, and Parquet. So JSON would be semi-structured, of course, not fully structured. But only these three format it supports, and you can select your delimiter also, how the file, how the output you want to. Okay, so what is the delimiter of your file that you need to select here? Okay, and in what format you want to see the file, here is the option, and what how in what delimited format you want to see the file, you can select this option. Okay. So it generates the query automatically also. Okay. So if you want to modify any changes, so what is this S3 object? If you see this, you will have a question. What is this S3 object? Okay. So whatever file you are choosing now, it is selecting it as a table in the form of S3 object. Okay. You will be directly able to query on this S3 object. Okay. You don't have to name your file name or something like that. This generally gives a default query. You need to modify and run the query. Understood? ठीक है. हाँ, तो अगर आपको कुछ इसमें क्वेरी करना है, एक बार इसमें एक चीज है, S3 क्वेरी सिलेक्ट में यू वोंट सी द हेडर, हेडर नहीं दिखता है आपको. हम रन करके देखते हैं टॉप 5 रिकॉर्ड्स. ओके दिस एज ओके. हाँ, सो ये हेडर कब दिखता है पता है क्या? सिर्फ आपके इसका फॉर्मेट, ऑफ कोर्स फाइल के अंदर अगर हेडर स्पेसिफाइड होगा रिकॉर्ड में तो ही दिखता है. इफ यू आर स्टोरिंग ओनली डेटा, एंड हम लोग ना ग्लू कैटलॉग यूज करते हैं फॉर मेटा डेटा. तो ग्लू कैटलॉग में हम लोग मेटा डेटा स्टोर करते हैं, तब उस टाइम पे ना वैसे टाइप की फाइल अगर डंप करते हो तो इसमें हेडर दिखता नहीं है. ठीक है, एज दिस इज पार्ट ऑफ योर डेटा इटसेल्फ, दैट्स व्हाई इट इज शोइंग इट एज अ रिकॉर्ड. लेकिन एक फीचर है S3 क्वेरी सिलेक्ट का, इफ यू आर राइटिंग इट एज अ हेडर ऑल्सो इन S3 ऑब्जेक्ट, तो आपका हेडर इसमें दिखता नहीं है. अथेना में वो दिख जाता है जब क्वेरी करते हो. ठीक है, तो एक यही चीज थी. तो यू कैन सी द रिकॉर्ड्स, राइट? सो व्हाट इज इट्स यूटिलिटी? कैन यू डाउनलोड दिस रिजल्ट्स? कैन यू वॉट यू कैन डू, यू हैव द ऑप्शन ऑफ डाउनलोडिंग दिस रिजल्ट ऑल्सो. ठीक है, तो इसकी मेन यूटिलिटी मुझे अब तक जितना यूज हुआ है ना, क्या होता है, आपका मेन पाइपलाइन में ना आप मेजरली चीजें ट्रांसफॉर्म करके इंटरमीडिएटली ना S3 में स्टोर करते हो, राइट? नॉट एवरीवेयर इन एवरी ऑर्गेनाइजेशन यू डोंट हैव एक्सेस टू अथेना और समथिंग लाइक दैट. अथेना एक सर्विस है, SQL बेस्ड क्वेरी इंजिन, जहां पे आप एक एक्सटर्नल टेबल क्रिएट करके S3 का डेटा क्वेरी कर सकते हो. ठीक है, बट इफ यू वॉन्ट टू वैलिडेट सर्टन थिंग्स मैन्युअली, एंड यू डोंट वॉन्ट टू क्वेरी द डेटा इन S3 इफ यू डोंट हैव परमिशन, सो S3 क्वेरी सिलेक्ट इज अ वेरी गुड ऑप्शन. ठीक है, ऐसा कोई इसका बहुत ज्यादा यूटिलिटी है ऐसा नहीं है. ठीक है, कोई पाइपलाइन का कॉम्पोनेंट नहीं रहता ये, क्योंकि ये एक मैनुअल ऑप्शन है ऑलमोस्ट. ठीक है, तो यही है S3 क्वेरी सिलेक्ट के बारे में. इसलिए पता होना चाहिए, अगर कोई आपको आपने फाइल लोड कर दी और उसको मैन्युअली चेक करना है,
एंड यू डोंट वॉन्ट टू डाउनलोड दैट फाइल, क्योंकि ये तो 32 MB की फाइल है, अगर 500 MB की फाइल है, डाउनलोड करके आप एक्सेल में ओपन करोगे तो एक्सेल आपका हैंग हो जाएगा, राइट? तो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन यूज एस3 क्वेरी सिलेक्ट, क्वेरी सम अमाउंट ऑफ डेटा, लाइक 10% ऑफ डेटा, 5% ऑफ डेटा, और उसके रिजल्ट डाउनलोड करके उसको लोकली देख सकते हो इफ यू वॉन्ट टू डू दैट, ठीक है? सो दिस कैन बी यूज टू जनरेट सैम्पल डेटा ऑल्सो, यू कैन से दैट. और सर, एम आई मेकिंग सेंस? हाँ, मतलब सैंपल डेटा इससे बना सकते हो, ऐसे लग रहा है आपको, समझ में आ रहा है कुछ? व्हाट डू आई मीन बाय दैट? कैसे होता है ना कि आप के प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में तो आपकी क्लस्टर कैपेसिटी बहुत होती है, ठीक है, लेकिन डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में बहुत लोग ना डेवलपमेंट स्टैंड अलोन में भी करते हैं, ठीक है, अपने VMs पे स्टैंड अलोन मोड पे, क्लस्टर बेस्ड में नहीं करते, ठीक है, दे यूज स्टैंड अलोन मोड, ठीक है. तो उनको ना जो डेव में पहले डेवलपमेंट के टाइम पे जो भी वो क्या बोलते हैं डेवलपमेंट होता है, राइट, वो पाइपलाइन का डिजाइनिंग होता है, तो टू वैलिडेट दैट ईच टाइम यू कैन नॉट रिफर टू द होल सेट ऑफ प्रोडक्शन डेटा, ठीक है. रोज समझो 1 GB की फाइल आ रही है कोई टेबल की, यू कैन नॉट क्वेरी दैट डेटा इन स्टैंड अलोन मोड, इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट ऑल्सो, इट इज वेरी स्लोअर, ठीक है, क्योंकि और टेबल भी बड़े होते हैं काफी, तो इट डिपेंड्स ऑन विच डोमेन योर क्लाइंट इज इन. बैंकिंग डोमेन के एक फाइल बहुत बड़ी बड़ी भी होती है, ठीक है. सो फॉर दैट व्हाट यू कैन डू इज टू जस्ट टू वैलिडेट योर पाइपलाइन इन डेवलपमेंट स्टेज, यू कैन क्रिएट अ सैम्पल डेटा. हाउ हाउ यू कैन डू दैट? इफ यू हैव एनी बकेट फॉर प्रोडक्शन क्लस्टर, यू कैन गो टू द फाइल, यू कैन क्वेरी इट, ठीक है. यू इफ यू वॉन्ट सर्टन अमाउंट ऑफ डेटा, यू कैन सी हाउ मेनी रिकॉर्ड्स आर देयर, एंड इफ यू वॉन्ट टू क्रिएट अ सैम्पल डेटा ऑफ 10% ऑफ दैट, यू कैन लिमिट यूर रिकॉर्ड टू दैट एंड डाउनलोड दिस रिजल्ट एंड यू यूज एज अ सैम्पल रिकॉर्ड. समझ में आया अभी? यस सर, हाँ ना, समझ में आ रहा है ना? हाँ, ठीक है, चलो. तो S3 क्वेरी सिलेक्ट ना थोड़ा एक्सप्लोर करो व्हाट यू कैन डू विद इट, ठीक है. कौन सी बेसिक सिक्वल क्वेरी लिख के देखो, काउंट की, ये वो, इसके कुछ लिमिटेशन होंगे, ये एक अलग एडिटर है तो इसके कुछ फीचर्स होंगे, देयर विल बी सम सर्टेन फंक्शंस व्हिच इट विल नॉट सपोर्ट. यू शुड एक्सप्लोर दिस थिंग, ट्राई टू क्वेरी द डेटा, थोड़े बिट कॉम्प्लेक्स क्वेरी भी लिख के देखो, होता है क्या, वर्क करता है क्या, यू शुड एक्सप्लोर दिस थिंग, ठीक है. तो इसमें और कुछ सिखाने की जरूरत नहीं है, दिस इज जस्ट योर सिक्वल, ट्राई करो एटलीस्ट अभी के लिए, जब तक हमारा अथेना शुरू नहीं होता है, एटलीस्ट ट्राई टू क्वेरी द डेटा फ्रॉम हियर, ठीक है. तो यही है S3 क्वेरी सिलेक्ट में, यू कैन सी द रॉ डेटा इन दिस, ये दो ऑप्शन है फॉर्मेटेड देखने के लिए, और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन. तो मुझे तो इतना ही बताना था इसमें. आई एम नॉट श्योर अबाउट द प्राइजिंग, ओके, एक बार देख लेना कि इसके कोई चार्जेस लगते हैं क्या. मुझे तो नहीं लगता है कोई चार्जेस लगेंगे, बिकॉज देर इज नो डेटा ट्रांसफर दैट इज हैपनिंग, ऑल दो द कंप्यूट इज बींग यूज, सो फॉर दैट दे मस्ट बी चार्जिंग समथिंग, ओके. सो आई एम गिविंग यू दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी टू एक्सप्लोर दिस प्राइजिंग, ओके, आई हैवंट सर्च इट, ठीक है. तो प्राइसिंग के बारे में मुझे आज सच पता नहीं है, एक बार फ्री टियर में है या नहीं ये देख लो पहले एक बार, S3 क्वेरी सिलेक्ट, या फिर बेसिक क्वेरी तो कर ही सकते हो, और इतना चार्ज नहीं आएगा आई एम श्योर, ठीक है. S3 क्वेरी सिलेक्ट समझ में आया क्या सब लोगों को, क्या है क्या नहीं है, क्या कर सकते हैं इसमें? मैं पूछूं क्या किसी को? ठीक है, सबको समझ में आया क्या? एटलीस्ट जो बताया वो तो समझ में आएगा. ओके, प्रियंका जाधव, यस सर, कैन यू एक्सप्लेन मी व्हाट व्हाट इज S3 क्वेरी सिलेक्ट एंड हाउ यू कैन यूज इट, यूटिलिटी कुछ बोल सकते हो? विद द हेल्प ऑफ S3 क्वेरी सिलेक्ट वी कैन फाइंड फेच द सैंपल डेटा व्हिच विल बी यूज्ड फॉर द फर्दर प्रोसेस. यस, वी कैन यूज मींस वी हैव टू
download the, if we want to download the sample data, then we can use the S3 query select for finding sample data. अच्छा, और H3 query select के बारे में कुछ पता है आपको? अभी हमने जो देखा कंसोल पे, AWS UI पे, इसके बारे में कुछ बता सकते हो कि हाउ, व्हाट व्हाट डज इट, क्या बोल सकते हो, व्हाट डज इट सपोर्ट, व्हाट इट डजंट सपोर्ट, व्हाट आर द ऑप्शंस दैट आर देयर? It will be support the various types of file format, like a structured file format, which is a CSV, semi-structured like JSON. And with the help of S3 select, we can give the delimiter for the particular file format. ठीक है, ठीक, कॉम्प्रेशन भी अप्लाई कर सकते हो, ऐसा नहीं है? Yes. ठीक है, इतना ही है, एज सच S3 क्वेरी सेलेक्ट में कुछ है नहीं, ठीक है? इसको एक्सप्लोर करने की जिम्मेदारी आपकी है, और सिर्फ क्वेरी ही लिखनी है यार, कुछ नहीं करना है, ठीक है? तो ट्राई टू राइट सर्टेन क्वेरीज, ट्राई टू क्वेरी द डेटा, फाइल फाइल साइज थोड़ा कम रखो, सो दैट अगर कॉस्टिंग भी है इसका कुछ तो आपको कम पड़ेगा। आई डोंट थिंक सो, मतलब मेरे नॉलेज के हिसाब से तो इसमें कोई कॉस्ट इनकर नहीं होता है, ठीक है? तो जितना मुझे पता है, लेकिन एक बार देख लो खुद के एंड से कि हो रहा है क्या किसी को, ठीक है? मुझे तो हुआ नहीं है अब तक। हेलो सर, यस, एक्चुअली इन अबव इन द कैन यू गो बैक ऑन द स्क्रीन? जस्ट अ सेकंड, गिव मी अ सेकंड, आई हैव कम हियर टू चेक समथिंग, लेट मी डू दैट, आई विल गो बैक, ठीक है? यस, आई थिंक S3 क्वेरी सिलेक्ट का पैसा लगता है, क्योंकि मैंने और कोई, हाँ सर, बिकॉज ना ऑन प्रीवियस पेज इट वॉज रिटन दैट प्राइसिंग इज बेस्ड ऑन द इनपुट CSV फाइल साइज साइज ऑफ द इनपुट CSV फाइल. या, इट इज रिटन देयर, ओके, वही देख रहा हूँ मैं कितना चार्ज लगता है। आई थिंक वो बैच जॉब किया था हमने उस दिन, उसको $0.25 लिया, ओके, ठीक है, ओके, ठीक है। तो मतलब देख लो, अगर एक बार तो करके देख लो, इतना ज्यादा कॉस्ट नहीं आता है, ठीक है? $0.25 भी आता है तो ठीक है, इतना नहीं आता है। और ट्राई इट ऑन योर ओन, ये क्या है, क्या ऑप्शन है, ठीक है? छोटी फाइल रखो, सो दैट यू विल नॉट बी चार्ज। 5-6 रिकॉर्ड का करके देखो ना, एटलीस्ट यू विल हैव समथिंग हैंड्स ऑन, ठीक है? और नेक्स्ट टॉपिक है आज का लाइफ साइकिल रूल। ये हम लोग ना लास्ट टाइम ही कवर करना था हमें, लेकिन लेट हो गया था। तो स्टोरेज क्लासेस के बारे में हमने देखा है ना लास्ट टाइम, स्टोरेज क्लासेस देखे हमने, स्टोरेज यस क्लासेस कौन कौन से है कोई बता सकता है? स्टोरेज क्लासेस तो बता सकते हो यार, कोई भी यस वॉलंटियर। यस ग्लेशियर है सर, अमेज़न S3 स्टैंडर्ड, इनफ्रीक्वेंट एक्सेस है. तो एक ऑर्डर में बताओ, सो दैट एवरीवन विल हैव अंडरस्टैंडिंग कि कॉस्टलेस्ट ऑप्शन क्या है, ऐसे टाइप का बताओ। तो एक ऑर्डर होगा ना, उसमें बताओ, सो दैट आपके भी दिमाग में वैसे ही बैठेगा और आपको याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि इसका कॉस्टिंग ज्यादा है, किसका ये कम है, ठीक है? कोई बता सकता है क्या वो ऑर्डर में? स्टैंडर्ड सर ये मेन जनरल टाइप ऑफ स्टोरेज है वर्क से, जस्ट अ स्टैंडर्ड सेकेंड, वन एट अ टाइम, वन एट अ टाइम प्लीज। जनरल मेन टाइप ऑफ पर्पस करके एक स्टोरेज, है सर. दादा साहब बोलो आप। यस सर, स्टैंडर्ड जनरल पर्पस करके एक है, देन इनफ्रीक्वेंट एक्सेस करके एक है, और वन जोन इनफ्रीक्वेंट एक्सेस भी है, एंड ग्लेशियर एक टाइप है. एंड ग्लेशियर में भी मतलब एक डीप आर्काइव करके है, एंड इंटेलिजेंट एयरिंग करके. यस, ठीक है, ये 6 टाइप है, ठीक है? तो व्हाट इज इट्स यूटिलिटी, कैन एनीवन टेल कि अलग अलग स्टोरेज क्लासेस क्यों है?
ब्रीफ में बताओ, 2 पॉइंट ही बता सकते हो, ठीक है? सर डिपेंडिंग अपॉन द रिक्वायरमेंट की, मतलब कि कितना फ्रिक्वेंट अपन यूज कर रहे हैं, यस। एंड मतलब कि हमारा मतलब हम कितना चार्जेस बेयर कर सकते हैं, उस हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट टाइप है। मतलब हम कौन से स्टोरेज टाइप में रखना है डेटा, वो डिपेंड करता है कि हमें कितना रिक्वायरमेंट है डेटा का और हम कितना चार्ज पे कर सकते हैं। लाइक मतलब ग्लेशियर और डीप आर्काइव है, ग्लेशियर और ग्लेशियर डीप आर्काइव, वो सबसे सस्ता वाला होता है। तो जहाँ पर हमें मतलब रेयर रेयर केसेस में डेटा एक्सेस करना है, तो उस टाइम पे हम ये टाइप के लाइक स्टोरेज टाइप में रख सकते हैं डेटा। राइट राइट, ठीक है। मतलब दो पैरामीटर का सोचते हैं हम लोग, हमारी यूज केस और कॉस्ट, उसका बैलेंस रख के हम लोग कोई भी स्टोरेज क्लास चूज करते हैं, राइट? ठीक यस यस है, चलो। लेकिन अभी देखो, लाइफ साइकिल रूल्स क्यों यूजफुल है, ठीक है? तो लाइफ साइकिल रूल का मतलब सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, राइट? कि एक फाइल अगर आपकी एस3 में है, डिपेंडिंग ऑन व्हाट इज लाइफ इज, मतलब कितने दिन तक और क्या यूटिलिटी है, उसके बाद उसके हिसाब से हम लोग उसको डिफरेंट स्टोरेज टीयर्स में डाल सकते हैं, राइट? कैसा होता है ना, अब इंडस्ट्री में रीसेंट डेटा को हम लोग ज्यादा क्वेरी करते हैं टू एक्सट्रैक्ट इंसाइट्स, राइट? हम लोग अगर कोई भी बिजनेस के इंसाइट्स एक्सट्रैक्ट करने हैं हमें, चलो रिटेल बिजनेस है, तो आप ऐसा तो नहीं है कि 15 साल पहले का डेटा क्वेरी कर रहे हो अभी, ऐसा तो नहीं है, या फिर 2 साल पहले का डेटा। जनरली व्हाट यू डू इज, इट डिपेंड्स ऑन अ बिजनेस एंड व्हाट इट यूज केसेस, आपको कुछ एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम होता है उसका डेटा बहुत ज्यादा फ्रिक्वेंटली क्वेरी कर रहे हो आप, ठीक है? तो उसकी टाइम फ्रेम, इट डज डिपेंड्स ऑन बिजनेस टू बिजनेस, एंड यू शुड हैव अ चॉइस टू मूव द डेटा आफ्टर अ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम टू अ चीपर स्टोरेज। समझ में आ रहा है ये? समझ में आ रहा है ना? तो ये क्लियरली समझ में आएगा जब हम लोग क्रिएट करेंगे, व्हाट डू आई मीन बाय दिस, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है? चलो हम लोग एक रोल को नाम दे देते हैं, ठीक है? डीएस अभी के लिए ना, हम लोग अप्लाई टू ऑल ऑफ दिस, कौन सी बकेट में हम वैसे, ठीक है? तो अभी देखो, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि लाइफ साइकिल रूल एक्शंस, ठीक है? तो यस, चूज द एक्शंस यू वांट टू दिस रूल टू परफॉर्म ऑन, ठीक है? प्री पर रिक्वेस्ट फीस अप्लाई, ठीक है? ये देख लो, पर रिक्वेस्ट फी अप्लाई होती है यहाँ पे। तो यहाँ पे चार पांच ऑप्शन दिख रहे हैं, देखो एक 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 पढ़ते हैं हम लोग। मूव करंट वर्जन्स ऑफ द ऑब्जेक्ट बिटवीन स्टोरेज क्लासेस। करंट वर्जन्स, ये समझ में आया? करंट नॉन करंट वर्जन्स क्या है पता है हमें? यस पता है? सर यस, पता है, राइट? यस, ठीक है। तो मूव नॉन करंट वर्जन्स ऑफ द ऑब्जेक्ट बिटवीन स्टोरेज क्लासेस, एक्सपायर करंट वर्जन्स ऑफ द ऑब्जेक्ट, परमानेंटली डिलीट नॉन करंट वर्जन्स ऑफ द ऑब्जेक्ट, ये सारे ऑप्शन है। डिलीट एक्सपायर्ड ऑब्जेक्ट, डिलीट मार्कर्स और इनकम्प्लीट मल्टीपार्ट अपलोड, अभी के लिए हम लोग ये चूज करते हैं, ठीक है? करंट वर्जन्स को हम लोग मूव कर रहे हैं डिफरेंट टीयर्स में। तो ये देखो, हाँ ये देखो, आप ट्रांजिशन का एक साइकिल आपको बनाना पड़ता है, ट्रांजिशन करंट वर्जन्स ऑफ ऑब्जेक्ट बिटवीन, ठीक है? तो अभी अभी वो S3 स्टैंडर्ड जनरल पर्पज में है, तो आपको अगर दूसरे क्लास में डालना है तो यू नीड टू चूज दैट क्लास, ठीक है? अभी कहाँ डालना है मुझे, इनफ्रीक्वेंट एक्सेस में डालना है, आफ्टर हाउ मेनी डेज? तो एक एक बात सोच लो कि एक कोई बिजनेस केस है जिसमें ना 3 मंथ्स का डेटा बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली यूज होता है, ठीक है? तो वो फ्रीक्वेंटली एक्सेस डेटा हो गया उसके लिए, राइट? मैं यस सर बोले जा रहा हूँ या कुछ समझ में आ रहा यस सर है, ठीक यस सर है? अगर समझो मुझे वो 90 डेज के बाद उसका एक्सेस रिक्वायरमेंट कम हो रहा है, सो आई कैन मूव इट टू इनफ्रीक्वेंट एक्सेस स्टोरेज, राइट? यस तो हमारे बिजनेस के हिसाब से वी सेट दिस वैल्यू, ठीक है? लेकिन ये देखो, यहाँ पे ना AWS ने कुछ फ्लैश किया है, ठीक है?
तो अ मिनिमम ऑफ 30 डेज इज रिक्वायर्ड बिफोर ट्रांजिशनिंग टू स्टैंडर्ड आई। ठीक है, तो इन्होंने एक स्टैंडर्ड सेट किया है कि 30 डेज के बाद ही आप इनफ्रीक्वेंट एक्सेस में ट्रांजिशन कर सकते हो। ठीक है, दिस इज द मिनिमम लिमिट दे हैव सेट। उसके बाद कितने भी डेज होंगे चलेगा। तो जनरली समझो 90 डेज के बाद आपको जनरल पर्पज का डेटा एज इट विल बी लेस फ्रीक्वेंटली यूज, तो हम वी आर मूविंग इट टू IA। ठीक है, इनफ्रीक्वेंट एक्सेस। तो और अगर एक कोई ट्रांजिशन ऐड करना है समझो कि इसके बाद ना और कुछ दिनों में और 6 महीनों में, समझो जो इनफ्रीक्वेंट एक्सेस वाला डेटा है वो ऑलमोस्ट हमें आर्काइव करना है कि क्योंकि वो यूज ही नहीं हो रहा है ऑलमोस्ट। एटलीस्ट 90 डेज के बाद, मतलब फॉर 9 मंथ्स, फ्रॉम थर्ड मंथ टू 9 मंथ एटलीस्ट वो बीच बीच में तो भी यूज हो रहा है फॉर सर्टेन बिजनेस मेट्रिक्स। ठीक है, तो बाद में उसके ना वो ऑलमोस्ट उसकी रेयरेस्ट ऑफ रेयर पॉसिबिलिटी है यूज करने की, तो हम लोग उसको डाल सकते हैं ग्लेशियर स्टोरेज में। ठीक है, मेकिंग सेंस? यस सर, यस यहाँ पर सर, ग्लेशियर के तीन ऑप्शंस है डिफरेंट यस डिफरेंट। यस। तो इट डज डिपेंड ऑन योर यूज केस। आप देखोगे ना ग्लेशियर इंस्टेंस रिट्रीवल है। हाँ, मतलब मैंने दो बोले हैं ना, तो ये अभी अभी नए ऐड हुए हैं। ठीक है, वो एक ही स्टोरेज क्लास है। ठीक है, उसके वो प्रोविजन कर रहे, मतलब अलग अलग सर्विसेज दे रहे हैं वो। ठीक है, ये ग्लेशियर के ना एक इंस्टेंट रिट्रीवल ऑप्शन दिया है उन्होंने और एक फ्लेक्सिबल रिट्रीवल दिया है। ये जो AWS ग्लेशियर बोला था ना, इसके ही ये दो क्लासेस है। ठीक है, अगर आपको क्लासिफिकेशन में और एक डालना है यू कैन डू दैट, नॉट एन इशू। कोई आपको पूछेगा नहीं यार कि S3 स्टोरेज क्लासेस बताओ कौन कौन से है। ठीक है, तो इफ यू आर एबल टू टेल मेजरली चार बोल सकते हो आप कि ये ग्लेशियर कवर कर लो, या फिर इंटेलिजेंट टियरिंग कवर कर लो, इनफ्रीक्वेंट एक्सेस कवर कर लो और स्टैंडर्ड कवर कर लो। ठीक है, तो यू शुड बी एबल टू एड्रेस द टाइप ऑफ सिनारियो। तो ये अलग सिनारियो हो गए, एक फ्रीक्वेंट एक्सेस, एक इनफ्रीक्वेंट एक्सेस, एक इंटेलिजेंट टियरिंग और एक ग्लेशियर स्टोरेज जो आर्काइवर और बैकअप के लिए यूज होता है। ठीक है, तो ऐसा कोई पूछेगा नहीं कि ये तो इवॉल्व होते जाएगा। AWS 2 महीने में और एक कोई क्लास डालेगा डिपेंडिंग ऑन इट्स बिजनेस नीड्स। ठीक है, तो आप अपडेटेड रहो, दैट इज नॉट अ बैड थिंग। लेकिन हो सकता है कि आप कुछ दिन बाद देखोगे तो और कोई क्लास ऐड हुआ हो। ठीक है, तो यू कैन चूज अमॉन्ग दिस कि इसके इसके बारे में देख लो, इंस्टेंस रिट्रीवल और फ्लेक्सिबल रिट्रीवल क्या है। ऑफ कोर्स सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। अगर आपको ऐसा डेटा जो रिलेटिवली ज्यादा फास्टर रिट्रीवल चाहिए, इसके लिए ग्लेशियर इंस्टेंट रिट्रीवल यूज करोगे। सो व्हाट आर इट्स रिट्रीवल टाइम दैट इट्स टेक्स एंड ऑल, यू विल हैव टू सर्च कि इंस्टेंट रिट्रीवल और फ्लेक्सिबल रिट्रीवल में कितना डिफरेंस है रिट्रीवल टाइम का। तो यू विल हैव टू चेक, यू कैन नॉट रिमेम्बर दिस थिंग। ठीक है, तो यू चूज दिस, यू चूज सर्टन थिंग अमॉन्ग दिस। ठीक है, तो फ्रॉम आफ्टर 180 डेज आई विल मूव दिस डेटा टू फॉर आर्काइवल एंड बैक। ठीक है, तो हमें समझ में आया हमारा लाइफ साइकिल कैसा है। अभी आज मैंने अगर एक कोई फाइल डाली है इस बकेट में, तो उसका लाइफ साइकिल कैसे रहेगा, बोल सकता है कोई? सर इनिशियली तो वो जनरल पर्पज में रहेगा, अगर ठीक है, 90 डेज दिनों तक के वो लिए। यूज नहीं हुआ तो। हेलो, यस, बोलो बोलो, कितने दिनों के लिए रहेगा? हाँ, अगर 90 डेज तक वो यूज नहीं हुआ तो 90 डेज तक तो वो उसी में रहेगा, बट आफ्टर 90 डेज वो इनफ्रीक्वेंट एक्सेस में चला जाएगा। और इट उसके डजेंट बाद डिपेंड ऑन यूज, ये इंटेलिजेंट टियरिंग नहीं है। ठीक है, तो हमने तो फिक्स किया है राइट लाइफ साइकिल, वेदर इट इज यूज्ड और नॉट आफ्टर 90 डेज वी हैव फिक्स्ड इट्स पाथ। ठीक है, 90 डेज के बाद अगर यूज भी हुआ है 90 डेज में बहुत, ठीक है, तो भी वो जाएगा, ये इंटेलिजेंट टियरिंग नहीं है राइट। हाँ, इंटेलिजेंट यस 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 टियरिंग, सर, यस, जस्ट टू मेक अ करेक्शन, यस गो अहेड। हाँ यस सर, मतलब अगर यूज भी करेंगे तो भी मतलब 90 डेज के बाद वो इनफ्रीक्वेंट एक्सेस में चला जाएगा, एंड आफ्टर 180 डेज वो फिर ग्लेशियर में चला जाएगा। आफ्टर 180 डेज, मतलब जब मैंने अपलोड किया है उसके 180 डेज के बाद, मतलब जब IA में
90 डेज के बाद जाएगा, आईए में 90 डेज रहेगा, उसके बाद आर्काइवल में जाएगा बोल रहे हो? यस नहीं, आप देखो ना वहां पे डेज आफ्टर ऑब्जेक्ट क्रिएशन बराबर है, राइट? हम लोग वही मेंशन कर रहे हैं, हमने अभी जो बोला है ना, यस इट इज मेकिंग सेंस, मैं भी कंफ्यूज हो गया थोड़ा, ठीक है। तो 90 डेज के बाद हमें ना यहाँ पे वैल्यू 270 डालनी चाहिए, हमने पहले जो डिस्कस किया था उसके हिसाब से। हाँ, तो अभी वो इनफ्रीक्वेंट एक्सेस से 180 डेज के बाद फिर ग्लेशियर में चला जाएगा। यस एग्जैक्टली, मतलब 30 डेज के बाद वो आईए में जाएगा, और 6 मंथ्स के बाद, आईए में जाने के 6 मंथ्स के बाद ऑलमोस्ट, राइट? 180 डेज मतलब 6 मंथ ही होता है। यस हाँ, तो उसके बाद वो जाएगा आपकी ग्लेशियर में, ठीक है। और अगर और कोई ट्रांजिशन डालना है आपको, डीप आर का भी डाल सकते हो, लेकिन देखो अगर आपको समझो ये इनमें से ये क्या बोल सकते हो, ग्लेशियर में भी कुछ टाइम के लिए रखने के बाद उसको डिलीट करना है, ठीक है, तो आपको ना ये आई थिंक एक्सपायर करंट वर्जन ऑफ द ऑब्जेक्ट का ऑप्शन चुनना पड़ेगा। तो हम लोग देखते हैं इसको ट्राई करके। यार इसमें और ऑप्शन थे यार, ठीक है, अगर ये चूज करते तो क्या दे रहे हैं मैडम? ओके, कैन यू गाइस सी एनी ऑप्शन विच कैन एक्सपायर और डिलीट योर ऑब्जेक्ट आफ्टर ग्लेशियर स्टोरेज? शायद वो फिर मैनुअल एक्शन करना पड़ेगा, इफ देर इज नो ऑप्शन हियर इन लाइफ साइकिल रूल एक्शंस, देन वो फिर आपको अगर आपके आर्काइवल और बैकअप से अगर डेटा वो डिलीट करना है तो आपको आइदर उसकी ऑटोमेटेड स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी टू डिटेक्ट इट्स डेट ऑफ पुट, बोल सकते हैं ना हम लोग, हाँ डेट ऑफ पुट इन S3, और उसके बाद आर्काइवल में वो फाइल ढूंढ के आपको फिर वो डिलीट करनी पड़ेगी, वो फिर आपको स्क्रिप्ट लिखनी पड़ेगी इफ देर इज नो ऑप्शन इन S3, ठीक है। आई थिंक दे डोंट हैव ऑप्शन ऑफ दैट, यू कैन मैनेज योर लाइफ साइकिल अमॉन्ग द स्टोरेज क्लासेस, ठीक है, लेकिन नॉन करंट ऑब्जेक्ट के लिए यू यू हैव द ऑप्शन टू परमानेंटली डिलीट इट्स वर्जन ऑल्सो, ठीक है, नो करंट वर्जन के लिए नहीं है, ठीक है, समझ में आया क्या मैं क्या बोल रहा हूँ? अभी किसी को भी नहीं समझ में आया क्या? म्यूट पे हो गया मैं, यस सर, समझ में आया ना क्या बोल रहा हूँ मैं? तो वी डोंट सी एनी यस ऑप्शन सर, टू डिलीट आफ्टर ग्लेशियर स्टोरेज, ठीक है। तो अगर आपको समझो ग्लेशियर से डिलीट करना ही है, लाइफ साइकिल आपको उससे भी आगे बढ़ाना है, ठीक है यार, 270 डेज के बाद ग्लेशियर में जाएगा, लेकिन ग्लेशियर में ना ये 10 साल के लिए रहना चाहिए, तो उसके लिए आपको फिर इधर मैनुअल क्लीन अप करना पड़ेगा एक पॉइंट के बाद। जनरली ये बहुत लेस फ्रीक्वेंटली यूज चीज होगी ना, तो वो मैनुअल एक्शन में ही प्रिफर करते हैं, क्योंकि वो जो भी डेटा को डिकमीशन करना है तो वो बिजनेस की यूज केस है ना, वो टाइम पे डिटरमाइन होती है, ऐसा नहीं होता है कि आज जो डेटा डाला है आज ही प्लान किया है कि 10 साल बाद रिटायर करेंगे इसको। इट डज डिपेंड ऑन हाउ योर बिजनेस इज मूविंग, डेटा की रेलिवेंस कम हो रही है या नहीं, उसके हिसाब से होता है, ठीक है। तो उसकी चिंता हमें करने की जरूरत नहीं है, अगर वैसा कुछ है तो आपको एक एडिशनल स्क्रिप्ट लिखनी पड़ती है, ठीक है। सो वॉट एवर द ऑप्शन आर देयर यू कैन प्ले अराउंड विद इट, क्या होता है क्या नहीं है देख लो एक बार, ठीक है। सो वॉट आर दिज ऑप्शन यू नीड टू एक्सप्लोर इट, ठीक है, कि मूव नॉन करंट वर्जन, ये तो समझ में आ रहा है ना नॉन करंट वर्जन क्या है, ये तो दोनों एक सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। एक्सपायर करंट वर्जन देखते हैं, चलो एक्सपायर करंट वर्जन देखते हैं। यहाँ पे दो ही ऑब्जेक्ट है, हमारा दो ही एक ही ट्रांजिशन है, मतलब कितने दिनों के बाद उसको डायरेक्ट एक्सपायर कर, ठीक है, समझ में आ रहा है कि?
यस तो क्या है मतलब, समझाओ मुझे। सर, एक्चुअली यहाँ पर अगर डेज मेंशन करेंगे ना, तो उतने डेज के बाद जो हमारा ऑब्जेक्ट मतलब किसी जो पर्टिकुलर स्टोरेज क्लास में है उसके बाद वो डिलीट हो जाएगा। डायरेक्टली डिलीट होगा, राइट? यस यस, यहाँ पे कोई मूवमेंट ही नहीं है, मतलब मेरे जो भी स्टोरेज क्लास में वो ऑब्जेक्ट है ना, वो डायरेक्टली डिलीट हो जाएगा फिर, ठीक है, एक्सपायर हो जाएगा। तो ये हो गया ये वाला ऑप्शन, ठीक है। थर्ड वाला, परमानेंटली डिलीट नॉन करंट वर्जन ऑफ द ऑब्जेक्ट, इसमें क्या है? देखो, ये तो हमने समझ लिया था कि देर इज नो ऑप्शन फॉर करंट वर्जन फॉर परमानेंटली डिलीशन, लेकिन नॉन करंट वर्जन के लिए है। तो कितने दिनों के बाद करना है ये डायरेक्टली कर सकते हो, उसको ट्रांजिशन भी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर हमने वर्जनिंग इनेबल किया है, ठीक है, तो वी डोंट वॉन्ट टू कीप इट फॉर टू लॉन्ग। कितने दिनों तक वर्जन रखोगे, मतलब आपको उतने ज्यादा क्या बोल सकते हो, उतना ज्यादा स्टोरेज यूज हो रहा है राइट, उसमें वर्जन मेंटेन करने में भी। तो आपको अगर लेटेस्ट 90 डेज के जितने वर्जन है उतने ही मेंटेन करने हैं, तो आफ्टर यहाँ पे मेंशन करके लिख सकते हो आपकी 90 डेज के ओल्डर वर्जन है, 90 डेज के पहले के, वो आप डिलीट कर दो। समझ में आ रहा है क्या? यस नहीं आ सर, रहा क्या समझ में? कोई यस डाउट है तो बोलो। कोई डाउट नहीं है ना? तो हम लोग वही है हेलो यहाँ से। चिन्मय, यस बोलो। हाउ कैन वी डिफाइन मीन्स दैट द वर्जन इज करंट एंड नॉन करंट, मीन्स हाउ कैन वी डिफाइन दैट द वर्जन इज नॉन करंट? हैव यू स्टडीड वर्जनिंग? यस, बट आई डोंट रिमेम्बर द एग्जैक्ट नंबर ऑफ डेज बाय विच वी कैन डिफाइन दैट इट इज अ नॉन करंट वर्जन। नो नो, द लेटेस्ट वर्जन विल बी अ करंट वर्जन, ऑल द वर्जन बिफोर दैट विल बी नॉन करंट वर्जन। इफ यू हैव वन फाइल, यू हैव अपलोडेड द सेम फाइल अगेन विद सर्टन चेंजेस, द ओल्डर वर्जन विच वॉज स्टोर्ड विल बी अ नॉन करंट वर्जन, द लेटेस्ट वर्जन यू हैव स्टोर्ड विल बी अ करंट वर्जन। ओके ओके ओके, गॉट इट। इट डजेंट डिपेंड ऑन नंबर ऑफ डेज, राइट? ओके ओके इट ओके, डज डिपेंड ऑन हाउ मेनी चेंजेस दैट हैव बीन मेड ऑन दैट फाइल एंड द what are the latest changes, whatever the latest changes and the file that is maintained will be a current version of your object, and whatever the older version, so older changes will be there, those will be non-current versions. यस Yes, सर, यस यस, गॉट इट। yeah. So it does depend कि आपको अगर 90 डेज के पहले के चेंजेस चाहिए ही नहीं है तो यू कैन डिलीट दोज नॉन करंट वर्जन्स ना। समझ में आ रहा है क्या? उसमें कितने भी वर्जन हो सकते हैं, वो 90 डेज में आपने 10 वर्जन क्रिएट कर किए हो सकते हैं किसी ऑब्जेक्ट पे। किसी ऑब्जेक्ट पे रोज चेंजेस हो रहे तो 90 डेज में 90 वर्जन क्रिएट हुए हो सकते हैं, राइट? समझ में आया क्या आपसे आपको? यस यस यस, चलेगा। यस, तो ये आई गॉट कंफ्यूज लिटिल बिट, मीन्स यस यस लाइक नॉट एन इशू, उसमें कुछ दिक्कत नहीं है। और आपके सवाल से और किसी का कंफ्यूजन भी दूर होगा, तो डोंट हेजिटेट इन आस्किंग क्वेश्चंस, ठीक है? या ठीक है, तो हम लोग अभी ना, अगर वो चार्जेस इनकर कर रहे हैं, लेट्स लेट्स अप्लाई फॉर करंट वर्जन एटलीस्ट, स्टैंडर्ड आई एम ए 90 डेज के बाद। देखो ये चीज ना डेमोन्स्ट्रेट करना इम्पॉसिबल है, हम लोग क्रिएट करके देख सकते हैं। आपको ना मिनिमम 30 डेज के बाद उसको चेक करना पड़ेगा कि वो मूव हो रहा है। समझ में आया? तो वॉट यू कैन डू इज इफ यू हैव सो एक्सपायर वर्जन के लिए कोई लिमिट नहीं है ना, तो वो सिर्फ करके देख सकते हो। कोई लिमिट है क्या इसमें? नहीं है शायद, तो ये करके देख सकते हो कि एक दिन के बाद एक्सपायर हो रहा है, ठीक है? तो समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? ये मूव करने वाला जो है ना, इसमें आपको पता है ना कि 30 डेज मिनिमम डालने पड़ेंगे आप कोई भी स्टोरेज क्लासेस में मूव करने के लिए। तो 30 डेज के बाद, आज करने के बाद, आप 30 डेज के बाद ऑब्जर्व करोगे क्या ये चीज को? इतनी तो इम्पोर्टेंट चीज नहीं है। तो एक दिन के बाद क्या कर सकते हो, ठीक है? तो एक्सपायर हो रहा है या नहीं करंट वर्जन, ये देख लो, 1 डे का डाल के देख लो, क्रिएट करो रूल, ठीक है? लेट्स लिमिट द स्कोप।
ये मैं तो लाइफ साइकिल रूल डिलीट ही करने वाला हूँ क्रिएट करने के बाद, सो आई डोंट नीड टू वरी अबाउट इट। तो आप लोग अप्लाई करके देख लो एक बार, एक दिन के लिए, एक्सपायर होता है या नहीं, ठीक है? हाँ ठीक है, तो हमारा डे जीरो और डे वन पे ये ऑब्जेक्ट एक्सपायर होगा, समझ में आया? तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ये वाली चीज आप क्या बोलते हैं, अपने एंड से ट्राई करो, ठीक है, और ऑब्जर्व करो, और मुझे ना ऑब्जर्वेशन बताओ, ठीक है, कि मैंने एक दिन का किया था, मेरे इसमें हुआ था, मेरे इसमें नहीं हुआ था, ये सब बताओ, ठीक है? और अगर कोई वे फिगर आउट करते हो लाइफ साइकिल रूल को डेमोन्स्ट्रेट करने का, तो मुझे वो भी बताओ, ठीक है? तो इफ यू कैन इन सम वे, इज देयर एनी अदर ऑप्शन विच यू कैन, ठीक है, दूसरे स्टोरेज क्लास में ऑप्शन है क्या? यहाँ पे मिनिमम लिमिट है क्या? हाँ यहाँ पे नहीं है मिनिमम, सिर्फ आईए के लिए। तो ये भी ट्राई कर सकते हो, अगर दूसरे स्टोरेज क्लासेस में मूव करना है आपको तो ये भी ट्राई कर सकते हो। ये स्टोरेज क्लासेस कोई फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते आपके यूआई पे, ठीक है, ये समझ में आ रहा है सबको? तो सर फिर इंटेलिजेंस क्लियरिंग मतलब वर्क कैसे करता है फिर सर? अरे वो बैकग्राउंड में ये करते हैं ना, बैकग्राउंड में क्लासेस को मूव करता है। आप जब ऑब्जेक्ट को चूज करोगे ना, वो कौन से कौन सा स्टोरेज क्लास अवेल कर रहा है ना, वो दिखाएगा। ऐसा नहीं है कि S3 के UI पे कोई ऑप्शन नहीं है कि मुझे S3 स्टैंडर्ड की S3 स्टैंडर्ड जनरल पर्पस की सारी ऑब्जेक्ट्स दिखाओ, या फिर IA वाली सारी ऑब्जेक्ट्स दिखाओ। आई डोंट थिंक देयर इज एन ऑप्शन, ठीक है? तो आपका ना, जब ऑब्जेक्ट पे जाओगे ना, तो स्टोरेज क्लास दिखता है वहां पे। तो ये कॉस्टिंग के लिए ही इसका पर्पज है, राइट? जो आपको कॉस्ट इनकर करेगा उस पे कम करेगा फिर आगे से, बराबर? तो ना ना मतलब सर जैसे इंटेलिजेंस टेयरिंग में मतलब कि ऐसा कुछ सेट होते हैं ना सर ऑप्शंस की, उतने दिन के यस बाद यस अगर हो, हमने यूज नहीं किया तो वो ये स्टोरेज क्लास में चला जाएगा, या फिर हाँ अगर एक बार भी अगर यूज किया तो वापस से वो ओरिजिनल स्टोरेज क्लास में चला जाएगा। तो वो पैरामीटर्स मतलब कि हमें सेट करने होते हैं या ऑलरेडी सेट होते हैं इंटेलिजेंस टेयरिंग नहीं में, वो यार, मैं देखो ना, बोल रहा हूँ। इंटेलिजेंट टेयरिंग क्या है, उनका क्या बोलते हो, उनका एक प्रोप्राइटरी राइट है, ठीक है? तो उन्होंने अपने अल्गोरिदम्स डिजाइन किए हैं, तो उसको अगर देखना है ना, तो हमें सर्च करना पड़ेगा कि हाउ दे आर डिसाइडिंग कि कितने दिनों के बाद वो उसको फ्रिक्वेंटली एक्सेस से इनफ्रिक्वेंटली एक्सेस में डालेंगे, ठीक है, या फिर इनफ्रिक्वेंटली एक्सेस से इसमें डालेंगे। तो हम लोग ना, इसमें एक और ऑप्शन है, कहाँ पे था हमारा, हमने प्रॉपर्टीज में मिस किया था, ठीक है, कौन सा था, ये देखो, इंटेलिजेंट टेयरिंग आर्काइव कॉन्फ़िगरेशन, यू कैन क्रिएट कॉन्फ़िगरेशन हियर आई गेस, एंड हाँ यस यस। तो आप ना, ये आर्काइवल के लिए है, लेकिन सिर्फ, मतलब आप सिर्फ ग्लेशियर और डीप डीप ग्लेशियर आर्काइव के लिए उसको कॉन्फ़िगर कर रहे हो, लेकिन क्या बोलते हो, तो इंटेलिजेंट टेयरिंग में क्या था हमारा, वैसे कोई समझा सकता है? सर, एक्चुअली इंटेलिजेंस टेयरिंग में मतलब कि वो ऑटोमेटिकली डिसाइड करता है AWS की यस बाबा ये यूजर कितना फ्रिक्वेंटली पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को एक्सेस कर रहा है। तो मतलब कि पर्टिकुलर पैरामीटर्स होते हैं, तो उस हिसाब से अगर उसने इनफ्रिक्वेंटली उसे एक्सेस किया है तो वो ग्लेशियर में डाल देगा। अगर सपोज वो स्टैंडर्ड में है तो वो ग्लेशियर में डाल देगा, और यस ग्लेशियर में डालने के बाद अगर एक बार भी उसने एक्सेस किया वो डेटा को, तो वो मतलब समझेगा कि भाई ये एक्सेस कर रहा है उसे, तो वो ठीक है, वापस से फिर एग्जैक्टली स्टैंडर्ड में डाल देगा। एग्जैक्टली, लेकिन सिर्फ स्टैंडर्ड टू ग्लेशियर एक ही ऑप्शन नहीं है, राइट? स्टैंडर्ड टू स्टैंडर्ड IA भी ऑप्शन है। तो उसका जो कॉन्फ़िगरेशन है ना, हाउ इट डिटरमाइन, वी डोंट नो। दिस आर्काइवल कॉन्फ़िगरेशन इज यूज्ड टू सेट फॉर इट्स आर्काइवल सेटिंग, मतलब कितने दिनों के बाद या कितने क्राइटेरिया के बाद वो आपको आर्काइवल में डालना है, इसके लिए एक्शन है। लेकिन जो भी इंटेलिजेंट टीयरिंग के डिसीजन है ना उनके, वो उनके प्रोप्राइटरी है। प्रोप्राइटरी का मतलब पता है? तो वो इंटरनली उनका एल्गोरिदम है जो डिटरमाइन करता है वेदर इट इज फ्रिक्वेंटली यूज्ड और नॉट। आई हैवन्ट चेक्ड इट कि वो पब्लिकली डिस्क्लोज्ड है या नहीं, ठीक है? तो आप चेक करो एक बार,
कि वो बताते हैं क्या कि कितने दिनों के बाद वो एक कोई भी फ्रिक्वेंटली, मतलब उनका क्राइटेरिया क्या है फ्रिक्वेंटली एक्सेस का, और कब उसको इनफ्रिक्वेंटली एक्सेस वो बोलते हैं, ठीक है? वो क्राइटेरिया क्या है एक बार ढूंढो आप, ठीक है? कहाँ पे ढूंढना है, किसी को पता है कहाँ पे ढूंढना है ऐसी चीज? रिट्रीवल ऑप्शन कैसे मैनेज करेंगे? मतलब किसमें? सपोज हमारा स्टैंडर्ड में इनिशियली तो उसमें रिट्रीवल फास्ट होता है, फिर इंटेलिजेंट टेयरिंग के अकॉर्डिंग मान लो कुछ डेज बाद वो ग्लेशियर में कर दिया उसने चेंज अपना, वहां पर रिट्रीवल डिपेंड करता है। मतलब तीन स्टैंडर्ड भी होता है, बल्क भी होता है, तो फिर उस समय मैन्युअली करने की जरूरत नहीं ना, वो खुद ही मतलब। रिट्रीवल का क्या मतलब? ग्लेशियर से अगर आपको डेटा रिट्रीव करना है, अच्छा, हमारा ठीक है, जो तो आप ना रिक्वायरमेंट एक चीज, एक करो, है ये सर। एक चीज को ना ग्लेशियर में डाल के देखो, ठीक है? तो वहां पे फिर रिट्रीव करने के लिए ऑप्शन आते हैं क्या नहीं देखो, क्योंकि ना ये मैंने ना एज सच परफॉर्म करके खुद भी नहीं देखा है। ये चीज है ना एज सच, आपको इतना ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है टू बी ऑनेस्ट, लेकिन इफ यू आर क्यूरियस इनफ यू शुड एक्सप्लोर इट, दैट इज अ गुड थिंग। मैंने नहीं किया टू बी ऑनेस्ट, तो आप कर सकते हो। ग्लेशियर स्टोरेज चूज करो एक, डालो फाइल में। वॉट यू कैन डू इज यू कैन सेट अ रूल फॉर वन डे ग्लेशियर में डालो, उसका अगर स्टोरेज क्लास चेंज होता है टू ग्लेशियर, एंड इफ यू वॉन्ट टू इफ यू हैव एनी अदर ऑप्शन देयर, गो टू दैट फाइल एंड यू कैन सी वेदर देयर इज ऑप्शन फॉर दिस थ्री टाइप्स ऑफ रिट्रीवल और नॉट, एक बार चेक करो। दैट इज अ गुड क्वेश्चन, जी ठीक है, गुड वे टू थिंक ऑल्सो, एंड यू शुड एक्सप्लोर इट। मैंने नहीं किया है तो आई विल नॉट कमेंट ऑन दैट, इतना ज्यादा मतलब डिटेल में बता नहीं पाऊंगा कि यहाँ पे ऑप्शन आएगा या नहीं, लेकिन अगर क्यूरियोसिटी है ना तो ट्राई टू मतलब देख लो एक बार, एक्सपेरिमेंट करके देख लो, ठीक है? या फिर सर्च कर लो उसके बारे में, ठीक है? और अगर आपको कुछ मिलता है ना क्लास में बताओ भी, ठीक है? चलेगा। ठीक है, ये हो गया हमारा लाइफ साइकिल रूल हो गया। इंटेलिजेंट टीयरिंग आर्काइव कॉन्फ़िगरेशन, ये समझ में आया ना हमें कि इंटेलिजेंट स्टोरेज क्लासेस में भी अगर कोई इंटेलिजेंट टीयरिंग स्टोरेज क्लासेस में भी अगर कोई हमने ये क्लास ऑब्जेक्ट, वो किसी ऑब्जेक्ट के लिए हमने ये क्लास चूज किया है, ठीक है, तो भी हम उसका आर्काइवल कॉन्फ़िगरेशन सेट कर सकते हैं फ्रॉम दिस ऑप्शन। एम आई मेकिंग सेंस? नहीं, ठीक है। अभी ना हम लोगों ने एक ऑब्जेक्ट को इंटेलिजेंट टीयरिंग क्लास में डाला है सब, ठीक है? तो उसके बाद ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ इंटेलिजेंट टीयरिंग के अल्गोरिदम से ही हमें उसको मूव करना है, कुछ टाइम के बाद उसको आर्काइव भी करना है, राइट? ठीक है यार, 180 डेज तक इंटेलिजेंट टीयरिंग के हिसाब से अकॉर्डिंग टू माय एक्सेसेस वो इधर उधर मूव करेगा, लेकिन 180 डेज के बाद तो मुझे कुछ यूज ही नहीं है उसका, तो उसको भी तो आर्काइव मल में डालना है ना मुझे, तो उसको वो क्लासेस के लिए स्पेशल आर्काइवल कॉन्फिग्रेशन है, तो वो यहाँ से हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है? तो लेट्स गो टू नेक्स्ट पॉइंट। एक ये देखो, ये एक लास्ट पॉइंट है हमारा, AWS स्नो फैमिली, ये क्या है पता है क्या? ये फिजिकल फिजिकल वे ऑफ डेटा माइग्रेशन, क्या होता है बोलो? डेटा माइग्रेशन हम लोग AWS में कैसे करते हैं जनरली, जल्दी जल्दी बोलो, लेक्चर खत्म करना है अभी। ओवर दी नेटवर्क करते सर। ओवर द नेटवर्क कर दे, राइट? देर इज अ सर्विस यस ऑल्सो, डेटा माइग्रेशन सर्विस, ठीक है? yes. तो या फिर देर आर डिफरेंट सर्विसेज विच कैन हेल्प अस एक्सट्रैक्ट द डेटा फ्रॉम ऑन प्रेम सर्वर्स ऑल्सो, ठीक है? तो हम लोग देखेंगे, RDS एक सर्विस है, रिलेशनल डेटाबेस सर्विस। देर आर सर्टन एक्सट्रैक्शन सर्विसेज लाइक AWS एप फ्लो, ठीक है? याद रखो, लिख के रखो, मैं कुछ बोलता हूँ ना, एटलीस्ट यू शुड हैव सर्टन सर्विसेज इन माइंड, कि आपको खुद से एक्सप्लोर करना है तो कर सकते हो,
तो मैंने आरडीएस बोला जो हम लेने वाले हैं क्लास, एफ्लो नहीं लेने वाले। तो यू शुड राइट इट डाउन समवेयर अगर आपको फ्यूचर में इसको एक्सप्लोर करने की जरूरत लगे तो, ठीक है। एफ्लो सर्विस है, एक्सट्रैक्शन के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो ऐसी सर्विसेस है, दीज आर वेज ऑफ डेटा ट्रांसफर ओवर द नेटवर्क, राइट। लेकिन ऐसी कोई डेटा नीड्स हो सकती है जब हम एक कोई कंपनी को अपने ऑन प्रेम सर्वर से अभी AWS में माइग्रेट करना है। कोई ऐसी ह्यूज कंपनी हो सकती है जिनका डेटा पेटाबाइट, टेराबाइट, एक्साबाइट्स में हो सकता है, राइट। वो उनके लिए समझो, उनको पूरा का पूरा उनका सर्वर AWS में डालना है। इज इट अ राइट वे और इज इट अ राइट ऑप्शन टू माइग्रेट द डेटा ओवर द इंटरनेट? कितना टाइम लगेगा उसको और कितनी ज्यादा बैंडविड्थ यूज होगी, राइट। इफ यू कैन मूव द डेटा फिजिकली इन द AWS डेटा सेंटर, वुड नॉट दैट बी यूजफुल? मेकिंग सेंस? यस यस हाँ ना, यस ये माइग्रेशन इज अ वन टाइम थिंग, राइट। डेटा एक साथ, हिस्ट्री डेटा को माइग्रेट करना इज अ वन टाइम थिंग, एंड जो डेली इंक्रीमेंटल लोड है यू कैन मैनेज इट ओवर द इंटरनेट, राइट। लेकिन फर्स्ट टाइम जब फुल माइग्रेशन करते हो, अगर कोई बहुत ज्यादा बड़ी कंपनी है तो उनका डेटा बहुत ज्यादा है, तो इट इज अ बेटर वे टू डायरेक्टली सेंड द डेटा फिजिकली। सो व्हाट AWS हैज डन इज दे हैव प्रोवाइडेड थ्री ऑप्शंस, ठीक है। दीज आर द डिवाइसेस डिपेंडिंग ऑन इट्स साइज, ठीक है। तो एक है स्नोकोन, ये सिर्फ थियरी के लिए, यहाँ जाके ऑर्डर मत कर देना, बस बहुत पैसा लगेगा भाई, ठीक है। तो फिर पे करने के लिए लोन निकालना पड़ेगा, तो ऐसा ऑर्डर वगैरह मत करो। ये चीजें ऑप्शन है, कहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो, AWS स्नो फैमिली, यहाँ पे आपको ना ऑप्शन दिखेंगे। मैंने दो वीडियो भी डाले थे ग्रुप पे, वो देख लेना बस। तो यहाँ पे है स्नो फैमिली, यू कैन ऑर्डर इट फ्रॉम हियर, बट डोंट डू दैट। हाँ ये देखो, यहाँ पे है स्नो कोन, एक सेकेंड ना। हाँ यहाँ पे दिख रहा है स्नो कोन, स्नो बॉल वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन है, यू कैन ऑर्डर दिस डिवाइसेस, ठीक है। तो आपको करनी नहीं है, लेकिन तो हम लोग लिख लेते हैं स्नोकोन क्या है। एक है स्नो बॉल, एक है स्नो मोबाइल, ठीक है। तो ये जो डिवाइसेस है ना, ये फिजिकल डिवाइसेस है, इसकी कैपेसिटी ना हम लोग यहाँ पे देखेंगे। ये एक इमेज है, यहाँ पे आपको दिखेगा, दिख रहा है क्या सबको? यस सर यस सर ठीक है। तो ये देखो, स्नो कोन इज स्मॉलेस्ट अमॉन्ग देम ऑल, जिसकी स्टोरेज कैपेसिटी 8 TB तक है, ठीक है। माइग्रेशन साइट्स अप टू 28 TB ऑनलाइन ऑफलाइन, आई डोंट नो व्हाट व्हाट दिस मीन्स। सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए कि स्नोकोन छोटी डिवाइस है जो 8 TB तक का स्टोरेज कैपेसिटी प्रोवाइड करती है। स्नोबॉल एज, एक स्नोबॉल या स्नोबॉल एज एक मीडियम लेवल की डिवाइस है जो 80 TB तक का डेटा देती है, ठीक है। और स्नो मोबाइल ना एक ट्रक होते हैं इनके, AWS ट्रक भेजती है डायरेक्ट आपके घर पे, अराउंड 100 पेटाबाइट तक का कैपेसिटी है उनका, ठीक है। तो आई एम नॉट श्योर वॉट इज दिस माइग्रेशन साइज, ठीक है। तो स्टोरेज कैपेसिटी हम लोग इमेजिन कर सकते हैं, लेकिन माइग्रेशन साइज आई एम नॉट श्योर अबाउट, ठीक है। तो ये सिर्फ ना आपको बस जानना है कि एक ऑप्शन ऐसा भी है, फिजिकल रूट ऑफ माइग्रेशन भी है, तो बस इतना ही जानो। मेरे ख्याल से ना ज्यादा इसमें क्या है ये सब चीजें जानने की जरूरत नहीं है। लेकिन देखो, और एक वे है, स्नो फैमिली इज नॉट जस्ट यूज फॉर माइग्रेशन ओनली, ठीक है। एज कंप्यूटिंग, किसी को पता है क्या एज कंप्यूटिंग के बारे में, किसी ने सुना है?
जाएंगे नहीं हम लोग उसमें, लेकिन बस एक बेसिक बता देता हूँ। एज कंप्यूटिंग मतलब क्या है बताएगा, देर आर सर्टेन लोकेशन वेयर देर इज नो नेटवर्क अवेलेबिलिटी, ठीक है। लेकिन अगर समझो एक ऑर्गेनाइजेशन है इसरो जैसी, ठीक है, जो अपना डेटा AWS पे मैनेज कर रही है सपोज, ठीक है, तो देखो हर ऐसे लोकेशन नहीं है जहां से वो डेटा ट्रांसफर कर सकती है अपने क्लाउड में, राइट। ठीक है, इसरो के ऐसे कौन से लोकेशन होंगे जहां से उन्हें डेटा स्टोर तो करना है अपने सर्वर्स में, क्लाउड सर्वर्स में, लेकिन वो लोग डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट नहीं कर सकते। देर देर मस्ट बी सम लोकेशंस, राइट। तो व्हाट व्हाट यू कैन डू इज दीज आर द डिवाइसेस व्हिच कैन प्रोवाइड यू लोकल कंप्यूट, लोकल स्टोरेज, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, ऐसे जैसे देखो देर आर सर्टेन माइनिंग कंपनीज, ठीक है, तो वो अपने माइनिंग लोकेशन का जो डेटा है अगर वो लोकली जनरेट हो रहा है माइनिंग लोकेशंस में एंड देर इज नो इंटरनेट कनेक्टिविटी देयर, दे डू डिप्लॉय दिस टाइप ऑफ स्नो फैमिली डिवाइसेस देयर, दे कंप्यूट देयर डेटा ऑन द एज इटसेल्फ। एज मतलब जो भी लोकेशन है आपका डिस्कनेक्टेड फ्रॉम मेन स्ट्रीम नेटवर्क दैट इज इंटरनेट, तो वहां पे आप लोकली कंप्यूट करोगे, स्टोर करोगे, और जब वो डिवाइस वापस लाओगे ना तब आप अपने सर्वर्स में उसको इंटीग्रेट करोगे। दिस इज ऑल्सो वन ऑफ दी मेजर यूटिलिटी ऑफ दिस स्नो फैमिली, ठीक है, विच इज बींग वाइडली यूज, ठीक है। तो इतना ही था आज के लेक्चर के लिए, हम लोग यहाँ पे रुकेंगे। इसको ना इतना ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ ना एक चीज है बतानी थी कि माइग्रेशन के बारे में किसी ने पूछा तो आपको पता रहना चाहिए कि ऐसे कोई पूछ सकता है सिनारियो कि अगर एक कंपनी है, ठीक है, कि जो जिसका बहुत ज्यादा ऑन प्रेम डेटा है विल तो ओवर द इंटरनेट उसको माइग्रेशन करने के लिए साल लग जाएंगे यार उसकी एग्जिस्टिंग नेटवर्क कैपेसिटी के हिसाब से, ठीक है, तो उसके लिए फिर वो कंपनी हेजिटेट नहीं करेगी क्या माइग्रेट करने के लिए, ऐसा कोई सिनारियो पूछ सकता है। तो यू कैन गिव देम आंसर अबाउट फिजिकल वे ऑफ डेटा माइग्रेशन, ठीक है। सो ऐसे कोई पॉसिबिलिटी है ये बताने के लिए मैंने सिर्फ इसको ऐड किया यहाँ पे, ठीक है, समझ में आया सबको, यस ठीक है। यस तो इसको सर, ज्यादा ड्वेल करो मत क्योंकि कोई यूज नहीं करता है, मतलब हम जो कंपनीज में जा रहे हैं ना आई डोंट थिंक सो कि हम लोग ज्यादा माइग्रेशन प्रोजेक्ट पे काम करते हैं, तो जो कर भी रहे हैं ना तो भी इसमें आपका कुछ ज्यादा रोल नहीं है, ठीक है, तो इतना ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत नहीं है। ट्राई टू एक्सप्लोर दिस थिंग्स, लाइफ साइकिल रूल देख लो, एसक्यूएल क्वेरी सिलेक्ट में थोड़ी क्वेरीज फायर करके देख लो, और इसके पहले की चीजें तो आपको पता ही है, ठीक है। आई विल नॉट ओपन द फोरम फॉर क्वेश्चन आंसर टुडे, मुझे ऑफिस जाना है अभी, ठीक है, तो हम लोग आपके जो भी डाउट है ना तो हम लोग कल रिजॉल्व करते, ठीक है, आप आज एक्सप्लोर कर लो दिन भर में जो भी करना है, तो हम लोग कल एट द स्टार्ट ऑफ द सेशन ही कुछ आपके सवाल होंगे तो हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टॉप हियर टुडे, ठीक है, यस ओके, चलो बाय गाइस, सर, थैंक यू, बाय, थैंक थैंक यू सर, यू थैंक यू सर, सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर। या बाय बाय।